तो न्यूट्रल लाइट ऑन है, हॉर्न बज रहा है, हॉर्न बज रहा, सेल्फ का बटन दबाते टक टक साउंड आ रहा, सिर्फ बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज़। तो आज आई हुई मेरे पास हीरो की HF डिलक्स इको मॉडल बाइक है और इस बाइक में प्रॉब्लम है सेल्फ स्टार्ट की। बाइक सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रही है। मैं गियर छुड़ा देता हूँ पहले। यहाँ पे देखो न्यूट्रल लाइट है, हॉर्न बज रहा है, लेकिन जब सेल्फ बटन दबाते हैं देखो सिर्फ टक टक साउंड आ रहा है। यहाँ से टक टक साउंड आ रहा है, सिर्फ बाइक सेल्फ से स्टार्ट नहीं हो रही है। और इसी प्रॉब्लम को ठीक करना है। तो कैसे ठीक करना, अगर आप लोगों के साथ ऐसी प्रॉब्लम है, ऐसी समस्या होती है तो किस तरीके से ठीक करना, इस वीडियो में फुल डिटेल के साथ बताऊंगा। देखो ये जो लगा होता है ये सेल्फ रिले होता है। तो सेल्फ रिले को चेक करने के लिए यहाँ पे हम इसे डायरेक्ट करके देखेंगे सेल्फ मोटर सही है या ख़राब है, क्योंकि बैटरी तो बिल्कुल ठीक है। यहाँ से डायरेक्ट करने के बाद ये देखो, अगर सेल्फ सही होता तो बाइक स्टार्ट हो जाती, उससे ये पता लग जाता है रिले ख़राब है। अभी डायरेक्ट करने के बाद सेल्फ नहीं चला तो रिले इसका ठीक है, सेल्फ ख़राब है। तो अब इसका सेल्फ ओपन करना पड़ेगा, सेल्फ खोलना पड़ेगा इसका, क्योंकि प्रॉब्लम जो इस बाइक में है ना, सेल्फ स्टार्ट ना होने का जो कारण है वो है सेल्फ में। इसका सेल्फ ओपन करते हैं फटाफट से। सेल्फ खोलने के लिए क्या क्या पाना लगेंगे, मैं ये चीज़ आप लोगों को कंफर्म कर देता हूँ। एक तो 8 की टी लगेगी और एक लगेगा स्क्रू ड्राइवर। 8 की टी से 8 नंबर के बोल्ट 2 होते हैं वो खोलना पड़ेगा, और जो 3 स्क्रू लगे हुए हैं ये स्क्रू ड्राइवर से खोलेंगे। और एक स्क्रू और होता है, वो होता है इसके लेफ़्ट साइड में। तो वो भी कहाँ पे होता है वो मैं बताऊँगा। पहले इन सारे स्क्रू को ओपन कर लेते हैं और जो इसका पार्ट है ना पीछे वाला मैग्नेट वाला वो निकाल लेते हैं। देखो सारे स्क्रू मैंने अभी ओपन कर दिए, बोल्ट 8 नंबर के वो भी खोल दिए। अब इसको आराम से हम क्या करेंगे, इस तरीके से निकाल लेंगे बाहर। ये निकल गया। अब इसमें रस्ट जो है ना काफ़ी ज़्यादा देखने को दिख रही है। तो ये देखो रस्ट है ना काफ़ी ज़्यादा। तो ये तो पूरा क्लीन होगा, बट इसके जो है ना सेल्फ कार्बन बेकार ही हो गए मुझे लगता है। मुझे लगता क्या वही बेकार ही होंगे। ये निकली इसका क्या बोलते हैं इसे, मोटर नहीं, इसको कुछ बोलते हैं पर मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है ना। अभी जो है इसमें प्रॉब्लम जो थी वो मेरे को दिख गई। अब प्रॉब्लम ये थी कि इसके जो कार्बन लगे हुए ना देखो जाम हो गए जगह पे। ये देखो ज़रा से भी ये हिल डुल नहीं रहे, जबकि इसे अंदर बाहर इस तरीके से होना चाहिए। तो इसमें क्या सीन है, ये एक ही जगह पे रुक गया था, इस वजह से बाइक सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रही थी। बाकी इसमें कार्बन इतने ज़्यादा भी नहीं डैमेज हुए हैं, मतलब एकदम ख़राब ही नहीं हुए हैं। और बाकी के किसी में होता है कि एकदम कार्बन ही उड़ जाते हैं, बाइक ख़राब हो जाते हैं, पूरे ख़त्म हो जाते हैं जब तक चलते हैं। इसमें सीन ये हुआ था, जाम हो गया था, इस वजह से स्टार्ट नहीं हो रही थी। अभी 2 स्क्रू यहाँ पे मिलेंगे, इनको खोल लेना है। ये स्क्रू होगा, ये कार्बन के साथ बाहर आएगा, ठीक है। ये देखो ये, अब इसमें एक स्क्रू और होगा, उसको ओपन कर लेना है, यहाँ पे लगा होता है ये। इसको खोल लेंगे। इसको खोलने के बाद अब चलना है हमको लेफ़्ट साइड में, और लेफ़्ट साइड में एक स्क्रू जो और होता है जो कार्बन में लगा होता है उसको खोलना है। देखो मैं खोल चुका हूँ, ये स्क्रू रखा हुआ है और ये स्क्रू ड्राइवर है और ये 8 का पाना है, और यहाँ पे लगा होता है ये देखो यहाँ पे ये इस तरीके से, एक मिनट, ये इस तरीके से लगा होता है, ये टाइट होता है स्क्रू से। स्क्रू खोलोगे ये वायर निकल जाएगी बाहर। अब इसके बाद में आना है वापस से अपने को राइट साइड में और लेना है एक नोक प्लास से हमको पकड़ना है। यहाँ पे एक पट्टी लगी होगी जिसमें कार्बन होगा, इस पट्टी को पकड़ के और आराम से इस तरीके से खींच लेना है बाहर, ठीक है। ये निकाल लेना है, कार्बन भी निकल जाएगा और जो पीछे की पार्ट से वो भी निकल जाएगा। अब इसको पूरा क्लीन कर लेते हैं, ठीक है।
और जो इसकी मोटर है वो भी क्लीन कर लेते हैं, मतलब पूरा पार्ट्स जो है वो क्लीन कर लेते हैं ये सारा कुछ। उसके बाद इसमें नी कार्बन सेट करते हैं। अभी मैंने बढ़िया तरीके से इसको क्लीन कर लिया है, आप लोग देखो फुल बढ़िया तरीके से क्लीन कर लिया है। ये इसके कार्बन है वेरॉक के, मैंने शॉर्ट वीडियो बनाई हुई है। प्राइस क्या है, किस किस बाइक में लगेगा, सारा कुछ बताया हुआ पहले ही। अगर मेरे आप कंटिन्यू सब्सक्राइबर हो तो ये वीडियो आप लोगों के पास आ गई होगी। शॉर्ट वीडियो मैंने बताया था कार्बन की एमआरपी क्या और किस किस बाइक में लगेंगे। जिसको जिसको पता है कमेंट्स करो। तो ये है कार्बन, और जो है इसको सेट करना है, मैं भी वो भी आराम से बिल्कुल बता दूंगा किस तरीके से आप लोग इसे सेट कर सकते हो। अब इसको सेट करने के लिए सबसे पहले हमको ये कार्बन लेना है और इसको यहाँ पे बिठाना है। ये इसको इस तरीके से रोटेट करना है थोड़ा सा, ये बैठ जाएगा। इस तरीके से बैठा देना है। 2 आसर इसमें ये और ये गिर जाए तो इसको लगा देना वापस से। अब इसको उसी तरीके से जैसे निकाला था ना नोक प्लास से पकड़ के, ये इसको हमको इस रबर के बीच से बैठाना है। ये रबर लगी हुई है, इसके बीच से बैठाना तो उस साइड में निकल जाएगा आराम से। गया, ये बैठ गया, देखो बैठ गया। 2 स्क्रू की जगह यहाँ पे दिख रही होगी। इस साइड में देखो, यहाँ से स्क्रू जो लगाना था वो पट्टी भी निकल गई है। अब आते हैं इसमें दूसरा कार्बन सेट करते हैं। दूसरा कार्बन जो है वो सेट करने के लिए ये देखो, ये दूसरा वाला कार्बन है और ये स्क्रू है ये। अब स्क्रू ड्राइवर लगेगा एक, इसको यहाँ पे कर देना है टाइट। ये वाला कार्बन टाइट कर लेना और दूसरा जो स्क्रू होगा उसको टाइट कर लेना है। इतना काम हमारा डन हो चुका है। देखो ये भी कार्बन और ये भी कार्बन लगा दिए, दोनों स्क्रू लगा दिए, बढ़िया से क्लीन कर लिया है। अब जो इसकी मोटर है वो ये है, इसको बैठाना है। अब इसको कैसे बैठाना है, पहले हमको बैठाना पड़ेगा कार्बन को, और कार्बन पे लगेगी स्प्रिंग। तो चलो वो भी बताते हैं कैसे स्प्रिंग को सेट करते हैं। पहले स्प्रिंग जो होंगी ना वो कार्बन के साथ में न्यू आ जाएंगी, ठीक है। इसका स्प्रिंग को यहाँ पे बैठाना है, ये निकल गई कि नहीं, इसको यहाँ पे बस बैठाना है। उसके बाद में ये कार्बन लेना है और इस तरीके से इसको बैठा देना है। इस तरीके से दोनों कार्बन फ्री होना चाहिए। अगर ये जाम हुआ अंदर तो सेल्फ नहीं चलेगा, इतना आप लोगों को ध्यान में रखना। और इसको यहाँ से स्क्रू ड्राइवर लेना पतला वाला और इससे इसको यहाँ पे लगा के रोक के रखना, इस तरीके से रोक लेना है। और फिर दूसरा कार्बन, ये स्क्रू ड्राइवर है देखो, इसको पकड़ के रखना है और फिर दूसरा वाला कार्बन इसी तरीके से सेट करना है। तो आप लोग देखो दोनों कार्बन को मैंने पकड़ के रखा हुआ है स्क्रू ड्राइवर से। अब इसके बाद में ये मोटर लेना और डायरेक्ट मोटर को बैठा देना है। जब ये बैठ जाए बेयरिंग उसकी जगह पे तो कार्बन को छोड़ देना, जैसे मैं छोड़ दिया हूँ। ये देखो अभी ये हमारा यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब मैग्नेट वाला जो पीछे वाला पार्ट है ना वो लगाना है। ये देखो दोनों कार्बन सेट हो गए। पीछे वाला पार्ट लगा देते हैं और इसको जो है टाइट कर लेते हैं सारे बोल्ट को लगा के। उसका मैग्नेट वाला पार्ट ये रहा। सामने देखो बुश पे ग्रीस लगा लिया है और अब इसको सेट करना है। तो सेट हो जाता है, बस मैच कराना पड़ता है। इसको हटाएंगे वायर को और बस इसको इस तरीके से सेट करके सारे बोल्ट लगा के इसको टाइट कर देते हैं। अभी हमारा काम जो है बिल्कुल डन हो चुका है, सेल्फ कंप्लीट हो चुका है हमारा। यहाँ पे वायर भी मैंने लगा के स्क्रू टाइट कर दिया। अब मारते हैं सेल्फ, बाइक को करते हैं स्टार्ट। तो 1 2 3। गाइस इस बाइक में जो प्रॉब्लम थी सेल्फ स्टार्टिंग की वो प्रॉब्लम हो गई है सॉल्व। बाकी बाइक को कंप्लीट करते हैं और देते हैं इस बाइक को कस्टमर को।
A few moments later. फाइनली गाइस इस बाइक में जो प्रॉब्लम थी सेल्फ स्टार्टिंग की, वो प्रॉब्लम हो गई है सॉल्व। आप लोगों ने वीडियो में देखा किस तरीके से मैंने सेल्फ की प्रॉब्लम को सॉल्व किया। और इसमें जो प्रॉब्लम हो रही थी वो हो रही थी सेल्फ का बटन जब दबाते थे तो टक टक साउंड आ रहा था। ऐसा अगर साउंड आता है तो समझ जाना सेल्फ खोलना ही पड़ेगा। बाकी इस वीडियो में आप लोगों को फुल डिटेल मिल गई होगी। तो चलो ये वीडियो करते हैं एंड। ये वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना। और मेरे चैनल पे ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो के साथ। अगर फेसबुक पर फॉलो नहीं की हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, फेसबुक को फॉलो कर लो क्योंकि ये वीडियो फेसबुक पर पहले आ जाएगी।